हेलो मित्रों, स्टार्ट करते हैं आज के करंट अफेयर। आज है 21 अक्टूबर और डायरेक्टली मूव करते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। तो पहला प्रश्न है आज का कि पहली बार पाकिस्तान को वित्तीय कार्यवाही कार्यबल जो कि एफ ए टी एफ की ग्रे सूची में शामिल किया गया था। मतलब कि जो ग्रे सूची, जो ग्रे कलर की सूची है जो कि एफ की है, उसकी दो सूचियां होती हैं बेसिकली एफ की, एक ब्लैक कलर की एक ग्रे कलर की। तो जो ग्रे कलर की सूची है उसमें पाकिस्तान को पहली बार कब डाला गया था, बेसिकली क्वेश्चन में पूछा गया है। तो ये वाली साल थी 2012। तो जो क्वेश्चन ऑफ फर्स्ट है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। अब ये एफ बेसिकली है क्या? G7 एक ग्रुप आप लोगों ने सुना होगा जो 1989 में बना था। नहीं सॉरी, ग्रुप तो पहले बन गया था, लेकिन जो ये वाला एफ था वो 1989 में बना। उसके बाद उसने जितना भी मनी लॉन्ड्रिंग का केसेस होते हैं उसको टैकल करने के लिए ग्रुप बना। उसके बाद में उसने एक और बेड़ा उठाया कि जो टेरर फाइनेंसिंग है उसको भी हम लोग रोकेंगे। इसलिए उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए उन्होंने जितने भी कंट्री होते हैं जो टेरर फाइनेंस करते हैं उन पे नज़र रखता है वो। और वो नज़र रखता है तो जो उसमें फॉल्टी पाए जाते हैं उनको ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है, और जो दिखते हैं पोटेंशियल कि ये इनको वार्निंग देनी चाहिए क्योंकि ये इस टाइप की एक्टिविटी कर रहे हैं, उन्हें ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाता है। तो रिसेंटली पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला गया है, लेकिन पहली बार कब डाला गया था? 2012 में। तो इसमें पूछा गया पहली बार। तो क्वेश्चन ऑफ फर्स्ट है उसका आंसर है ऑप्शन सी। तो जैसा मैं जिक्र कर रहा था कि G7 जो समिट थी उसमें उसका लाइक फॉर्मेशन हुआ था, और 1989 का वो साल था जब वो फॉर्म हुआ था। शुरुआत में इसने जो बेड़ा उठाया था वो था कि कॉम्बैट मनी लॉन्ड्रिंग केसेस। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट करना। लॉन्ड्रिंग आप जानते हो, लॉन्ड्रिंग फैसिलिटी, उसी से ये वर्ड लिया गया है कि ब्लैक चीज को धो के आप व्हाइट कर दो, तो वहां से बेसिकली ये टर्म लिया गया है। और 2001 के बाद इसने जितने भी टेररिज्म से रिलेटेड केसेस हैं उनमें भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया और उसे बंद करने की कोशिश की है। जैसा मैं बोल रहा था कि एफ में दो लिस्ट होती है, एक ब्लैक लिस्ट और एक ग्रे लिस्ट। तो अभी पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया है। और जब ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है तो देन जितने भी ट्रांजेक्शन होते हैं बाहर की कंपनियां और बाकी जितने वर्ल्ड से होते हैं, देन उन पर कड़ी निगरानी रखी जाती है। इसलिए इस लिस्ट में आने के बाद तो बहुत प्रॉब्लम आ जाती है उस कंट्री के सारे सिटीजन्स को एज वेल एज द गवर्नमेंट। तो क्वेश्चन नंबर जो मैं जिक्र कर रहा था वो ग्रे लिस्ट का पहली बार का जिक्र कर रहा था। अभी भी पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में है। ठीक है, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। द 5th एडिशन ऑफ टीचिंग प्रोफेशंस ओलंपियाड विल बी हेल्ड इन विच कंट्री? वो कौन सा कंट्री है जिसमें टीचिंग प्रोफेशन का ओलंपियाड होगा? ओलंपियाड आप लोगों ने सुना ही होगा, स्टूडेंट्स वगैरह जो पेपर देते हैं उसमें एक ओलंपियाड होता है। इसमें कंपटीशन होता है कि बेसिकली आप किस लेवल का किस सब्जेक्ट में जानते हैं। ऐसे ही टीचर्स के लिए भी एक सर्टिफिकेशन का एक तरीका है जिसमें कि उनकी कॉम्पिटेंसी देखी जाती है कि जो वर्ल्ड क्लास जो टीचर्स हैं उसके लेवल पे आप कहाँ एग्जिस्ट करते हैं। उसके लिए एक एग्जाम होगा जिसको ओलंपियाड बोल दिया गया है, जो टीचिंग प्रोफेशन का होगा। उस एग्जाम को कहाँ कंडक्ट कराया जाएगा, तो ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो वो होगा इंडिया एंड यूएई। तो जो क्वेश्चन नंबर 2 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। और इसको जो कंडक्ट करा रहा है वो सेंटा करा रहा है, जो कि टीचर्स का एक एसोसिएशन है जो कि कराता है। और इसकी बाकी वर्क्स क्या है जो मैंने इसमें मेंशन कर दिए हैं। बेसिकली ये कि असेस करता है और सर्टिफाई करता है कॉम्पिटेंसी ऑफ टीचर्स, प्लस कनेक्ट करता है उन्हें जहाँ भी उन्हें रिकॉग्निशन मिल सकता है टीचर्स को। और तीसरा उन्हें सपोर्ट करता है, उसके लिए अपना एक प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू वो उनको एनहांस करता है, उनके डेवलपमेंट में हेल्प करता है। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3। हु अमंग्स द फॉलोइंग रिकमेंड बाय सीजीआई मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया रंजन गोगोई एज हिज सक्सेसर एंड 47 चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया? तो अब 47 चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अपॉइंट होने वाले हैं। तो जो रंजन गोगोई हैं वो कौन से होंगे? 46। ओके, और अपॉइंटमेंट के लिए कौन सा सिस्टम होता है? कॉलेजियम सिस्टम बेसिकली फॉलो करते हैं, जिसको कि गवर्नमेंट ने अमेंड करना चाहा था एनजेसी के थ्रू, जो कि बाद में सुप्रीम कोर्ट ने एक वर्डिक्ट के थ्रू से अल्ट्रा वायरस आई सेड VIR वायरस, इसमें इसका मतलब होता है वॉयलेट, मतलब पूरी तरह से रद्द कर दिया। ठीक है, तो रंजन गोगोई ने अभी रिकमेंड किया है कि उनके बाद जो उनका सक्सेसर होगा वो कौन होगा। तो वो ऑप्शंस में दिया हुआ है जो कि सुप्रीम कोर्ट के 4 सीनियर जजेस हैं। तो उनमें से ऑप्शन बी जस्टिस शरद अरविंद बोबड़े ये हैं जो कि अपने नए मतलब नेक्स्ट सीजीआई बनने वाले हैं। तो जो क्वेश्चन नंबर 3 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। और अपॉइंटमेंट का तरीका मैंने जैसा जिक्र किया, कॉलेजियम सिस्टम फॉलो करते हैं इंडिया में। कॉलेजियम में क्या होता है कि 4 जजेस होते हैं जो सीनियर मोस्ट होते हैं एंड सीजीआई होते हैं, वो रिकमेंड करते हैं गवर्नमेंट को, देन गवर्नमेंट बाकी चीज़ें करने के बाद प्रेसिडेंट अपॉइंट करते हैं, ये ध्यान रखना। ओके, और इम्पीचमेंट का तरीका होता है कि कैसे उन्हें लाइक एक पूरा प्रोसीजर होता है जो कि इस क्वेश्चन की डिमांड नहीं है, जस्ट मैंने ब्रीफली बता दिया है।
ओके, मूव करते हैं। मैं जैसा जिक्र कर रहा था कि कॉलेजियम सिस्टम, उसको मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। प्लस जो अपने अभी 46 जो चीफ जस्टिस हैं रंजन गोगोई जी, वो रिटायर हो रहे हैं 17 नवंबर को। तो उसके बाद नए चीफ जस्टिस अपॉइंट होंगे, तो एक महीने पहले आपको रिकमेंडेशन देनी पड़ती है। तो उसी जो परंपरा है उसके तहत आज ये 2-3 दिन में उन्होंने ये परंपरा निभाई है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन ऑफ फोर्थ। 50th द इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया विल बी हेल्ड इन एट विच प्लेस। वो कौन सी जगह है जहाँ पर जो 50वां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है जो भारत का, वो आयोजित किया जाएगा? तो वो है गोवा। गोवा इंडिया के वेस्टर्न जो कोस्ट है उधर लाई करता है। टूरिज्म का एक बड़ा लाइक स्पॉट है जहाँ पे कि इंडिया के, और आपको पता है इंडिपेंडेंस से पहले की कहानी की वहाँ पे पोर्चुगीज राज करते थे। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 4 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। तो IFFI फाउंडेड इन 1952, जो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल है ऑफ इंडिया का, वो 1952 में स्टार्ट हुआ, और दिस इज एनुअल, मतलब एनुअल बेसिस पे होता है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, हु अमंग द फॉलोइंग इज द NRC कोऑर्डिनेटर ऑफ असम? तो NRC आपको पता ही है, नेशनल रजिस्ट्रार ऑफ सिटीजन्स, मतलब सिटीजन्स कौन कौन है इंडिया के, उसका एक रजिस्टर मेंटेन करता है, तो उसके लिए एक अधिकारी होगा, उसको NRC का तो वो कोऑर्डिनेटर जो कोऑर्डिनेट कर रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट प्लस स्टेट गवर्नमेंट के बीच में। तो वो कोऑर्डिनेटर कौन है, उस शख्स का नाम पूछा गया है, तो वो है प्रतीक हजेला। जो क्वेश्चन नंबर 5 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6, विच ऑफ द फॉलोइंग ऑनलाइन फूड डिलीवरी कंपनी टाइज विद बायोडी, ये डी अलग है, बायोडी एनर्जी फॉर कुकिंग ऑयल टू बायोडीजल प्रोजेक्ट। बेसिकली क्या होता है, आप लोगों को पता होगा कि ऑयल है, ऑयल में आप बार बार यूज करते हैं तो उसमें ट्रांस फैट बढ़ जाते हैं, जो कि ह्यूमन हेल्थ के लिए ठीक नहीं होते। ट्रांस फैट कॉज करते हैं क्या, हार्ट अटैक एंड ऑल दोस थिंग्स, बिकॉज उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा हो जाता है, और प्लस उसकी वजह से वो जहाँ भी जम जाते हैं देन वो फिर मूव नहीं होते बड़ा जल्दी से, उसकी वजह से बॉडी में हार्ट अटैक और आर्टरीज वगैरह ब्लॉक होने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए उन चीज़ों को रोकने के लिए, क्योंकि इंडिया को एक बायोडीजल की भी डिमांड है, क्योंकि पॉल्यूशन को भी कंट्रोल करना है, तो वो वाला जो ऑयल है हम कैसे बायोडीजल में कन्वर्ट करें, उसके लिए एक प्रोजेक्ट चला है। उस प्रोजेक्ट के तहत ये जो बायोडी एनर्जी प्रोजेक्ट है, उसको एक ऑनलाइन फूड डिलीवरी वाली कंपनी है जिसका नाम बताना है कि उसने उस प्रोजेक्ट में पार्टिसिपेट किया है, तो वो कंपनी है जोमेटो। तो जो क्वेश्चन नंबर 6 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7, नेशनल मिल्क सैंपल सेफ्टी सर्वे इज कंडक्टेड बाय विच मिनिस्ट्री और बॉडी? वो कौन सी बॉडी है जो नेशनल मिल्क सैंपल सेफ्टी सर्वे, तो सेफ्टी जहाँ फूड की आती है तो वहाँ FSSAI, जो कि एक बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जो ऑटोनॉमस बॉडी है और काम करती है किस मिनिस्ट्री के अंदर, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर के अंदर। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ऐसा लगेगा आपको शायद एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के अंदर शायद हो, या फिर केमिकल फर्टिलाइजर समथिंग, ऐसा कंफ्यूज हो सकते हो, क्योंकि वहाँ पे मेडिसिन के बारे में जो है वो उसमें जो केमिकल जो इंडस्ट्री है उसमें आ जाता है। यहाँ कंफ्यूज नहीं होता है, क्योंकि ये वाला बहुत ही कंफ्यूजिंग फैक्ट है कि ये जो इंडस्ट्री जो ऑटोनॉमस बॉडी है FSSAI, ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आती है? ये बहुत ही स्टार मार्क क्वेश्चन है, इसको आप लोग, ये आती है कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। लेकिन इसमें पूछा क्वेश्चन में कि वो कौन सी बॉडी है जो कि ये सब कंडक्ट करती है, तो वो कंडक्ट करती है FSSAI। तो जो क्वेश्चन नंबर 7 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। अब FSSAI के बारे में बताया गया है कि फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया बोलते हैं इसे। आप लोग कोई भी फूड का पैकेट देखेंगे तो इसकी मोहर जरूर लगी होगी, उस पर एक ठप्पा होगा जिस पे ये लिखा होगा FSSAI द्वारा प्रमाणित, ऐसा करके, या फिर सर्टिफाइड बाई FSSAI ऐसा। इसको स्टार्ट किया गया 2006 में, एक एक्ट लाया गया जिसको कि बोलते हैं फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड एक्ट 2006 है, उसमें से ये पावर ड्राइव करता है, और उसके बाद ये अथॉरिटी बनी जिसको बोलते हैं फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड अथॉरिटी ऑफ इंडिया। ओके, जैसा मैं बोल रहा था कि मिनिस्ट्री को बेसिकली आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, बेसिक कहीं पे भी मिल जाएगा ये, और इस टाइप के क्वेश्चन अधिकतर सॉल्व नहीं होते क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग है, क्योंकि केमिकल्स का जहाँ यूज आ रहा है देन केमिकल प्रॉब्ली आप और कोई लाइक मिनिस्ट्री में जा सकते हैं, या फिर एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि दूध या ये सब प्रोडक्ट होते हैं, देन आप कंफ्यूज हो सकते हैं प्लीज़। तो इस फैक्ट को याद रखना है आप लोगों को, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। और तीसरा क्या है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में। तो ये सब थे उसके बारे में फैक्ट। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, एज पर सेंट्रल गवर्नमेंट व्हाट विल बी द डेडलाइन फॉर नागा पीस प्रोसेस? आप लोगों को पता है नागालैंड एक स्टेट है इंडिया में, उसमें
कुछ ग्रुप्स है जो कि डिमांड करते हैं कि इंडिपेंडेंट नागालैंड चाहिए उन्हें, या फिर नागालैंड जैसा एक कॉन्सेप्ट देती है जिसमें कि नागा जो ट्राइब है वो रहे और बाकी लोगों को बाहर निकाला जाए, और प्लस बाहर की एक्सटर्नल फोर्सेज हैं जो इन्हें मोटिवेट करती हैं। उन सबको परे करके भारतीय सरकार ने अपना कदम उठाया कि उसे पीस प्रोसेस के तहत उसे सुलझाया जाए। उसे सुलझाने के लिए एक जो नागा पीस प्रोसेस है उसे स्टार्ट किया गया था। अब उसकी एक डेडलाइन आ गई है, क्योंकि प्रोसेस बहुत धीमे चलते हैं, तो 2014 के आसपास ये स्टार्ट हुआ था, अब तक ये चल रहा है। तो उसकी डेडलाइन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन में ये पूछा गया उसकी केंद्र सरकार के अनुसार, क्योंकि किसी चीज़ का अंत नहीं होता, मे भी उसके बाद भी आ जाएगा, लेकिन केंद्र सरकार ने अभी क्या उसकी डेडलाइन रखी है, तो वो डेडलाइन है 31 अक्टूबर। ओके, तो जो क्वेश्चन नंबर 8 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9। Who amongst the following won Golden Boot Award as a top scorer in European leagues in 2019? तो 2019 में जितने भी यूरोप में लीग्स हुई हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो गोल किए हैं वो प्लेयर को गोल्डन बूट अवार्ड मिलता है। तो वो कौन सा फुटबॉलर है जिसको कि इस साल का गोल्डन बूट अवार्ड मिला है, बेसिकली क्वेश्चन में पूछा गया है। ध्यान क्या रखना है आपको, यूरोपियन लीग्स का पूछा गया है, जितनी भी यूरोप में लीग्स होती हैं, और 2019 का पूछा गया। तो वो प्लेयर है लियोनल मेसी, जिनको कि 6वीं बार मिला है ये गोल्डन बूट अवार्ड, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है 3rd टाइम उन्हें लगातार मिला है अभी। तो जो क्वेश्चन नंबर 9 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी। इन्होंने 36 गोल किए थे इस बार टोटल सीजन में, उसके लिए इन्हें नवाजा किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। हु अमंग्स द फॉलोइंग इज करंट प्रेसिडेंट ऑफ फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स? FATF का हम जिक्र कर रहे थे, जिसको कि G7 ने इनिशिएटिव में बनाया गया है बेसिकली 1989 में। उसी फोर्स का अब जो करंट प्रेसिडेंट, जो फोर्स है उसके करंट प्रेसिडेंट कौन है, उसको क्वेश्चन में पूछा गया है। तो आप लोग ऑप्शंस में देखेंगे तो ऑप्शन डी जियांग मेन लियू, ये इसके करंट प्रेसिडेंट हैं। जो क्वेश्चन नंबर 10 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। बाकी शख्सियत को भी देख लेते हैं जो ऑप्शंस में हैं। क्रिस्टलिना जॉर्जिवा, ये कौन है, IMF के MD हैं, IMF चीफ बोल सकते हैं आप। और एंटोनियो गुटेरेस, ये कौन है, UN चीफ हैं ये। और डेविड R मलपान, ये कौन है, ये वर्ल्ड बैंक के चीफ हैं। ओके, तो ये नाम आप लोगों को याद होने चाहिए। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11। व्हाट इज द नेम ऑफ इंडियाज फर्स्ट यूटेराइन ट्रांसप्लांट बेबी? बेसिकली ये नेचुरल है कि एक अराउंड एक फिगर दिया जाता है कि 1 लाख महिलाओं के बीच में एक महिला ऐसी होती है जिसका यूटेरस नहीं होता है, तो देन उसके लिए यूटेरस ट्रांसप्लांट कराना पड़ता है। तो ऐसे ट्रांसप्लांट हुआ था बहुत साल पहले, मतलब 2-3 साल पहले की बात कर रहा हूँ मैं। तो जो 2-3 साल पहले हुआ, तो उसके बाद जो फर्स्ट बेबी पैदा हुआ ट्रांसप्लांट के बाद, उस बच्चे का नाम पूछा गया इस क्वेश्चन में। तो उस बच्चे का नाम है राधा। तो जो क्वेश्चन नंबर 11 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन और 12th क्वेश्चन पे। व्हाट इज द नेम ऑफ रिसेंटली ओपन्ड श्रीलंकाज 3rd इंटरनेशनल एयरपोर्ट? तो श्रीलंका एक आइलैंड कंट्री है जो कि इंडिया के साउथ में है, और उसमें अभी एक रिसेंटली इंटरनेशनल एयरपोर्ट का मतलब क्या हुआ कि वहाँ से इंटरनेशनल फ्लाइट्स जा सकती हैं। तो वो 3rd है, मतलब उससे पहले 2 और थे। तो इसमें पूछा गया है कि 3rd इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम क्या है। तो मैंने इसमें जो ऑप्शन हैं आप देखेंगे तो पहला वाला भंडार नायक के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये कोलंबो वाला है। कोलंबो जो कैपिटल है श्रीलंका की, वो वाला जो एयरपोर्ट है उसका नाम है। और दूसरा मटाला इंटरनेशनल एयरपोर्ट नेविगेशन कॉम्प्लेक्स, ये वाला भी है उधर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और तीसरा वाला अभी बनाया जो रिसेंट में, वो जाफना इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। और जाफना वर्ड आप लोगों ने कहीं ना कहीं सुना होगा, क्योंकि जब सिविल वॉर चल रहा था तो जाफना वर्ड बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रहता था। लेकिन सिविल वॉर के बाद वहाँ पे बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं हुई, तो अब ये जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट खुला है, इस पर इंडिया की पहली फ्लाइट गई थी तमिलनाडु से, जो चेन्नई से गई थी, मतलब तमिलनाडु जो स्टेट है उसमें चेन्नई से जाफना गई थी फर्स्ट फ्लाइट। ओके, तो पूछा गया था कि कौन सा एयरपोर्ट है, तो ऑप्शन सी जाफना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये 3rd एयरपोर्ट है उनका इंटरनेशनल। तो जो क्वेश्चन नंबर 12 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13। नेम ऑफ द एस्ट्रोनॉट विच मेड हिस्ट्री बाय कंप्लीटिंग द फर्स्ट एवर ऑल फीमेल स्पेस वॉक? तो स्पेस में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है जिसमें कि बहुत सारे लोग रहते हैं, तो कुछ फीमेल्स भी रहती हैं। तो जो फीमेल्स हैं उन्होंने, मतलब पूरी फीमेल्स की टीम थी जिन्होंने स्पेस वॉक किया है, जो कि हिस्ट्री में पहली बार हुआ है।
वरना ऐसा होता था कि एक फीमेल है तो देन उसके साथ मेल होगा, इस टाइप का कॉम्बिनेशन होते थे। तो अब की बात क्या है, ऑल फीमेल जो स्पेस वॉक की है उसमें पूछा गया कि वो कौन कौन से एस्ट्रोनॉट थे जिन्होंने ये इतिहास रचा है। तो उसमें जो क्रिस्टलिना कोच और जेसिका मे, ये दोनों एस्ट्रोनॉट थे जिन्होंने ये कारनामा कर दिखाया। तो जो क्वेश्चन नंबर 13 है उसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, बोथ ए एंड बी। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14। एज पर ग्लोबल ट्यूबरक्लोसिस टीबी रिपोर्ट 2090, टीबी इंसिडेंट रेट इन इंडिया हैज डिक्रीज बाय, तो ये फिल इन द ब्लैंक्स है। तो यहाँ पे बताना है कि कितने से घट गया है जो टीबी का जो रेट है इंडिया में लास्ट ईयर के कंपैरिजन में। तो वो जो रिपोर्ट थी कौन सी थी, ग्लोबल ट्यूबरक्लोसिस रिपोर्ट 2019, ये ध्यान रखना इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग। तो इसमें ऑप्शंस दिए हुए हैं, तो ऑप्शन आप फर्स्ट देखेंगे, उसमें बोला गया है कि पिछले एक साल में लगभग 50,000 मरीज, मतलब पिछले साल जितने मरीज थे उसके कंपेरिजन में 50,000 अब कम हो गए। दूसरे में पूछा है कि 1 लाख मरीज, और तीसरे वाले बोला है पिछले दशक, मतलब पिछले 10 सालों के कंपेरिजन में इस बार लाइक जो 50,000 पेशेंट कम हो गए। और फोर्थ ऑप्शन है 1 लाख, दोबारा दशक के कंपेरिजन में। तो आप देखेंगे ऑप्शन 1, ऑलमोस्ट 50,000 पीपल ओवर द पास्ट 1 ईयर, दिस इज द करेक्ट ऑप्शन। तो जो क्वेश्चन नंबर 14 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। इस टाइप के क्वेश्चन कहीं भी मिल जाते हैं और ये हर एग्जाम में आते हैं इस टाइप के क्वेश्चन। तो अभी इंडिया में जो 2018 का एक आप डाटा देख सकते हैं कि 26 लाख, मतलब 26.9, मतलब 27 लाख आप एस्टिमेट कर सकते हैं कि इतने टीबी पेशेंट्स इंडिया में अभी भी है। और आज का लास्ट क्वेश्चन और 15 क्वेश्चन, विच ऑफ द फॉलोइंग बुक इज रिटन बाय वीडी सावरकर। तो वीडी जो सावरकर थे, जो जिन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था, उनके द्वारा कौन कौन सी बुकें लिखी गई हैं। तो आप पहला वाली बुक देखेंगे द हिस्ट्री ऑफ द वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस, दूसरा काला पानी, तीसरा इनसाइड द एनिमी कैंप। तो ये तीनों की तीनों बुकें वीडी सावरकर के द्वारा लिखी गई हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जो पहली वाली बुक है, इस बुक में पहली बार ये जिक्र किया गया था कि जो 1857 की म्यूटिनी थी वो इंडियन इंडिपेंडेंस का फर्स्ट लड़ाई थी, ऐसा उन्होंने जिक्र किया था। इसी को रेफरेंस मान के अभी रिसेंटली हमारे होम मिनिस्टर जो राजनाथ सिंह है, सॉरी अमित शाह जी हैं, उन्होंने BHU में एक बयान दिया था, उसमें बोला था कि वहाँ से हमें बेसिकली मिलता है पूरा सिस्टम कि वो इंडिपेंडेंस का, अगर वीडी सावरकर नहीं होते तो देन हमें ये नहीं पता चलता कि वो पहला हमारा वॉर था इंडिपेंडेंस का। कितना जस्टिफाइड है वो बाकी चीज़ें हिस्टोरियन देखेंगे, पर क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन कौन लोग, कौन कौन सी बुकें वीडी सावरकर के द्वारा लिखी गई। तो बुक तीनों लिखी गई हैं, तो ऑप्शन डी इज अ करेक्ट आंसर। बट आपको ये वाली बुक बिल्कुल याद रखनी है क्योंकि इसका जिक्र न्यूज पेपर्स में दिन रात चल रहा है, ठीक है। तो जो क्वेश्चन नंबर 15 है उसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी। तो मित्रों, इसके साथ ही आज के हमारे करंट अफेयर खत्म होते हैं। मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि जो डाउटनेट का कॉम्पिटिटिव एग्जाम चैनल है, प्लीज़ उस पर विजिट करिए। पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियोज़ को देखें, अगर आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करें, और वहाँ पर जो बेल आइकन है प्लीज़ उसे दबाना न भूलें। थैंक यू।